बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है जी डरमैक्स मार्बल एडिसिव। ये इस्तेमाल करके हम ये जॉइंट्स लाइन जो है वो फिल करने के लिए, या इसमें कोई क्रैक हो मार्बल के अंदर या पिन हो इस टाइप के, ये देखें, ये दिखाएं, ये ऐसे पिन होल हो या क्रैक्स हो उनको फिल करने के लिए। तो ये कलर है हमारे पास। कुछ लोग इसे काला सियाना कहते हैं, कुछ काला टली कहते हैं। और ये है मैस्टिक। ये मार्बल एडिसिव है और ये हार्डनर है इसके साथ। तो ये इस किस्म का ये पेस्ट होता है, ये क्रीम है, क्रीम टाइप पेस्ट है ये। बस इसको निकालते हैं, फिर इसमें कलर मिक्स करते हैं। ये चाइना ब्राउन क्रिस्टल वैरायटी है तो इसकी फिलिंग करते हैं। ये पीछे क्रैक भी है, क्रैक का ये इस तरह कैमरा से ना करें, इस तरह ये क्रैक भी हम जो है आपको जितना नजर आ रहा है ये भी फिल करेंगे इसके साथ। पहले इस मटेरियल को निकालते हैं जी, इधर ही इसको बनाएंगे। ये देखिए इस किस्म का यार जो है ये है मटेरियल। ये पूरा डब्बा निकाल लेंगे, इसमें रंग मिक्स करके तो ये फिर लगा देंगे, फिर और बना लेंगे। और जब इसमें हार्डनर डाल दिया जाए तो ये इसका टाइम होता है 3 से 4 मिनट। तो ये 3 से 4 मिनट में आपने इस्तेमाल करना होता है इसे, वरना ये वेस्ट हो जाएगा। तो इसका ये तरीका है कि सारा बना के रख लें, जितना कि आप 4 मिनट में इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें हार्डनर डालें, दूसरा मटेरियल आपका पड़ा रहे। ये बेहतरीन तरीका है, इस तरह ज़ाया नहीं होगा। मैं भी इसी तरह करूँगा, सब में कलर मिक्स कर लूँगा और जितना कि 4 मिनट में मुझे पता है कि मैं इस्तेमाल कर सकूँगा उसमें हार्डनर डाल लूँगा, दूसरे में नहीं डालूँगा। ये डब्बा हमें अच्छी तरह खाली करना था कि रह नहीं जाए। इस तरह आपको जो है वो स्क्रैपर के साथ इसे निकाल लेना है। हाथों में आपने जो है वो सेफ्टी के लिए ग्लव्स पहन लेने हैं, वरना ये हाथ खराब कर देता है, उतरता नहीं है दोबारा, ना किसी पेट्रोल से ना मिट्टी के तेल से। ये बहुत हार्ड किस्म का मटेरियल, बड़ा तंग करता है, उतर जाता है लेकिन टाइम बहुत लेता है, सारी स्किन खराब हो जाती है। वो इतने हाथ हार्ड हो जाते हैं, वो इतना मुश्किल होता है। इसके लिए आप ग्लव्स जरूर यूज़ करें। ये वीडियो लंबा हो रहा है काफ़ी। ये डब्बा हो गया हमारा खाली, इसको हम एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं। ये आपने साफ सतह पे बनाना है जहाँ क्रैक वगैरह ना हो, वरना ये क्रैक के अंदर चला जाएगा। यहाँ हमारा मार्बल ठीक था तो हमने उसी जगह का इंतखाब किया है जहाँ मार्बल हमारा ठीक है। तो अब इसको हम जो है वो मिक्स करते हैं, इसमें रंग खोलते हैं हम अपना रंग। ये आपने जैसा मार्बल है ना उस किस्म का रंग बनाना है। आपने बहुत हल्की मिकदार पहले डालनी है, अगर ज़्यादा तेज़ हो गए तो मसला बन जाएगा, बुरा लगेगा। तो फिर अगर आपको लगे कि रंग अभी मैच नहीं है फिर थोड़ा और डाल लें। पहली बार आपने बहुत थोड़ा डालना है।
मैं बिल्कुल मामूली सा डालूँगा। ये बस देख लें आप, इसको देखूँगा ये कैसा बनता है, बाद में अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं और डालूँगा। ये देखिए ये बहुत हो जाएगा, बस ये इतना सा डालना है, इतना। मैंने वैसे से 2 चुटकियाँ सी डाली है, चुटकियाँ भी नहीं है, 1 चुटकी होगी, तो बस ये तकरीबन चाइना बनाना से मैच कर गया। तो आपने ज़्यादा नहीं डाल देना, वरना वो बहुत डार्क हो जाएगा और फिर आपको कोई और इसमें मिक्स करना पड़ेगा। बस ये हो गया, ये आपको देख ही रहा होगा कि इसका कलर जो है वो चाइना ब्राउन से मैच कर गया, स्किन कलर बन गया बिल्कुल। सही तरह मिक्स करना है, आपने ऐसे जान नहीं छुड़वानी। वीडियो हमारा लंबा हो गया और हमारे वो 4 के वीडियो है और इसमें रिज़ल्ट भी वो अच्छा बनता है और कई GB में जाके हमारे वीडियोस बनते हैं। तो वो मैंने कोई पाज नहीं किया वीडियो और कहीं रोका नहीं है, तो ये मसला था। तो हमारा वीडियो बहुत ही लंबा हुआ जा रहा है। तो पीछे मैंने एक वीडियो बनाया था पहले, वो हमारा 4.5 GB का वीडियो बना था, फिर वो ट्रांसफ़र भी नहीं हो रहा था। तो ये मटेरियल बन गया। अब इसमें मैं हार्डनर मिक्स करूँगा, लेकिन सारे में नहीं करूँगा, जितना मुझे चाहिए, मतलब जितना मैं 4 मिनट में इस्तेमाल कर सकता हूँ उसमें मैं सिर्फ करूँगा। ये इस तरह आपने बिल्कुल मिक्स कर लेना अच्छी तरह कि कलर कहीं रहने जाए। देखिए बिल्कुल एक्यूरेट हो गया है इससे ना, ये जो मार्बल का कलर है इससे वो मैच कर गया है। तो बस अब इसमें मैं थोड़ा सा मटेरियल लेता हूँ डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। 4 मिनट का तो फिर मैं बनाऊँगा तो वो मुझे और कितना ज़्यादा मेरा लंबा वीडियो हो जाएगा। बस मैं थोड़ा सा बनाऊँगा और उसमें थोड़ा सा हार्डनर मिक्स करूँगा, बल्कि मैं कर ही लेता हूँ, हम वीडियो बाद में बंद कर लेंगे, बस ठीक है। मैं यहाँ अपने ज़रूरत के मुताबिक इसमें जो है बस मैंने इतना लिया है, बस 4 मिनट में मैं इतना इस्तेमाल कर सकूँगा। बस मैंने ये ज़ाया नहीं करना, बड़ा महंगा है। बस इसमें मैं कर लूँगा अपना, और इसको 4 मिनट के अंदर मुझे पता है मैं ख़त्म कर लूँगा, बाद में मैं और बनाऊँगा। अब इसमें आपने देखना है कितना हार्डनर मैं डालता हूँ। ये रहता है हमारे पास, हम इस ज्वाइंट से ये शुरू करेंगे। ये है जी हमारे पास हार्डनर, इसको खोल लेते हैं। इस तरह सील लगी हुई है। ये होता है 100 हिस्से मतलब मटेरियल और 3 हिस्से जो है वो हार्डनर। तो ये मैं दिखाता हूँ आपको कितना डालना है इसमें। ये थोड़ा करीब करें, थोड़ा और ऊपर ले गया। ये देखिए आपने बस इतना हार्डनर डालना है, ये बस इतना काफ़ी है। इसको अच्छी तरह मिक्स करें हार्डनर को। अब इसका टाइम है आपके पास सिर्फ 4 मिनट। 4 मिनट में जो ये मटेरियल बन गया है इसको आपने ख़त्म करना है, वरना ये यहीं ज़ाया हो जाएगा। ये ज़ाया हो गया, ऊपर जो है वो पक्का चिमट भी जाता है, तो वो भी उतारना मुश्किल है। और सबसे जो चीज़ है कि वो आपका वेस्ट हो जाएगा फ़ायदा। पहले ये मिलता मुश्किल से, पूरे मुल्क में से मिलता ही कहीं नहीं, से मार्केट में ये होते ही नहीं। ये बाहर की प्रोडक्ट है, ये इटालियन और स्पेनिश लोग वगैरह इसे इस्तेमाल करते हैं। ये वहाँ से मैंने देखा था, वहाँ से सीखा है मैंने। मेरे इटालियन फ्लोर पॉलिशर दोस्त हैं और स्पेन में भी फ्लोर पॉलिशर दोस्त हैं, उनको मैंने ये इस मटेरियल से फिलिंग करते हुए देखा। वरना पाकिस्तान में तो आपको पता ही है वाइट सीमेंट के अंदर रंग मिक्स करके करते हैं। अच्छा जी यहाँ शुरू करते हैं, देखें आप बिस्मिल्लाह। इस तरह ये आपने ऐसे लगाते जाना है और फिल करते जाना है। इसका एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ। ये ऐसे इसमें ना अगर आपको लगे ना कि ये डाउन हो रहा है, होने से कुछ मसला नहीं है, आप कोई और पूरा कमरा कर लें और उसको दोबारा रीफिल कर दें। ये डाउन इसमें होना ही होना है, क्योंकि ये बहुत गहराई में है। ये डाउन जा रहा है ना, अगर ये फूल रहा है, ये देखिए ये फूल रहा है थोड़ा थोड़ा, तो उसको बाद में आप कर लें। जब आप पूरा कमरा कर लेंगे ना, तो एक एक बार फिर ऊपर एक लेयर और चढ़ा दें। बस ये तरीका है जिसका फिल करने का। यहाँ से लेना थोड़ा मटेरियल
उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और दूसरे साथी पॉलिशर्स के साथ भी शेयर कर ले ताकि उनको भी कुछ सीखने को मिले। दो में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।